अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम शू रैक का रिव्यू देने जा रहे हैं जो कि हमने इंस्टा के एक पेज होम डॉक्टर से मंगवाया है। चलिए लेट्स चेक कि ये कैसा निकलता है। इसको ओपन करते हैं। इसकी सारी इंस्टॉलेशन की चीज़ें, इसके रैक्स और सारा कुछ। लेट्स सी। तो मैंने तो ये ब्लू कलर में ऑर्डर किया था, लेकिन इन्होंने शायद ब्राउन भेज दिया है एंड आई रियली डिडंट लाइक ब्राउन कलर। ये देखिए, ऑनलाइन शॉपिंग का ये नुकसान होता है कि आप ऑर्डर कुछ और करते हो और भेज कुछ और देते हैं। वैसे क्वालिटी वाइज अच्छे हैं। ये अब हम इसकी इंस्टॉलेशन कर रहे हैं। इसके बॉक्स पे सारा तरीका बना हुआ है कि हमने इसको कैसे असेंबल करना है। ये देखें जी, हमारा हो गया है। आपकी मर्ज़ी है कि अब आप यहाँ से ऑर्डर करना चाहें या नहीं, क्योंकि उन्होंने थोड़ी सी चीज़ डिफरेंट भेजी है, लेकिन वैसे क्वालिटी वाइज अच्छा है। तो ये इसकी फ़ाइनल लुक देख लें, ऐसी है। और इसका पेज भी मैंने एंड पे मेंशन कर दिया इंस्टा का, जहाँ से मैंने ये ऑर्डर किया है, वो आप देख सकते हैं। ये 3400 का आया है। ये इनका पेज है। बाय बाय।